बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम आपको पाक हेल्थ केयर एंड ब्यूटी टिप्स में खुशामदीद कहते हैं। हम आपके लिए बेहतरीन मेडिसिन लेके आए हैं। ऐसे अफराद जिनको एलर्जी हो और पूरे जिस्म पर ख़ारिश होती हो, ऐसे अफराद जो मौसम गर्मा में या गर्म अशिया के इस्तेमाल से, खून के गाढ़ा होने से या अद्वियात के ज़्यादा इस्तेमाल से उन्हें जिस्म पर ख़ारिश होती हो, वो ये मेडिसिन इस्तेमाल करें। एंटियाल जो टैबलेट है, ये आपने सिर्फ़ एक डेली यूज़ करनी है। और ये स्कैब फ्री लोशन है, इसको आपने दिन में 2 मरतबा जिल्द पर लगाना है। जो कि अफेक्टेड जो जगह हो, मुतासरा जो जिस्म का हिस्सा हो, सिर्फ़ उस पर इस्तेमाल करना है। अगर ख़ारिश जो है वो फैलती हो या ज़्यादा जगह पर होना शुरू हो जाए, फिर भी आपने इसका इस्तेमाल जारी रखना है। 2-3 दिन के इस्तेमाल से आपको इंशाअल्लाह ताला मुस्तकिल तौर पर आराम आएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करें ताकि आप हर आने वाली वीडियो को देख सकें और हमें दुआओं में याद रखें। शुक्रिया।